भाई अतिका चलो स्कूल चलो। अरे स्कूल चलो भाई। मामा स्कूल जाने से पहले अरे पाद लेती हूँ। ये क्या है भाई, लड़की पाद दी यार। भागो भागो जल्दी भागो। अरे भाई अब क्या कर रही है? अरे अभी कहाँ जा रही है? अतिका चॉकलेट से खेल रही है। होमवर्क कर लो। अरे भाई फिर होमवर्क करो यार। करने से पहले पाद लेती हूँ। अरे यहाँ पे पाद दी यार। कैसी लड़की है, पाद रही है भाई साहब। अभी क्या कर रही है? अरे अरे अतिका भाई चलो साहब। शाम हो गया, चलो सो जाओ। मामा ये फिर से पाद रही है यार। लेते हैं। और को पाद रही है भाई साहब। अरे भाई ये लड़की पाद दी भाई। ये तो पतक्कड़ लड़की है भाई।